ये Audi Q5 का सस्पेंशन कटा, इसके शॉकर लीक है इसका, और इसके चिमटे के बस कटे हैं, टूटे हैं इसके चिमटे के बस, ये कट कट की आवाज़ कर रहे हैं। ये दोनों चिमटे के जो है ऊपर वाले के बुश इसके टूटे हैं, इसको खोल के हम करेंगे चेंज।